मी सचिन शिंदे आपण पाहताय आपल्या परिसरातील सर्वात जलद आणि विश्वसनीय बातमीपत्र सांगणार महाराष्ट्र लाईव्ह हे युट्यूब चॅनल गणेशोत्सव काही दिवसांवर आला आहे आणि बाजारपेठेत बाप्पाच्या मूर्तींची सुरू झाली पण यंदा मावळातील भक्तांसाठी एक वेगळीच आहे चेन्नई तेलंगणा इथून खास आणलेली लाल माती वापरून मावळच्या भूमीतील पवित्र माती आणि नैसर्गिक घटकांपासून शंभर टक्के पर्यावरणपूरक लाल मातीचा गणपती रोडच्या विकास नगरात उपलब्ध होणार आहे गणेश कलाकार मनोहर चक्रवर्ती हे मूर्ती साकारताना गोमूत्र गायीची शेण आणि अकरा पवित्र पत्री बेल शमी दुर्वा अपटा अंबा धतुरा अशर्गिक घटक करता महंगा कर है 20, 20 किलो का है ना क्योंकि वो मिट्टी से मिडिल क्लास फैमिली उसको खरीद अपन गणपति बनाया उसको वो खरीद को वो खरीद नहीं पाए इसके लिए हम लोग खेती से मिट्टी लिया और उसको फिल्टर किया फिल्टर किया उससे वो फिल्टर से और और जो गणपति का पूजा पे यूज करते जो पूजा पे यूज करते पान उसका ग्यारह पान ना उसके अंदर ट्राई करके मिक्स किया और गाय का गोबर ये सब पूरा मिक्स करके धार्मिक पद्धति से ये गणपति बनाए ले पहले टाइम क्योंकि पुणे में ये ऐसा कोई नहीं बना रहा थे आजकल आजकल सब पूरा कमर्शियल हो गया क्योंकि हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से छोटा गरीब लोग उनसे लेके तक ऐसा नहीं कि आप लोग एक, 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 से कम दाम में और देने के लिए हम लोग है ना जीरो पोल्यूशन का ये अवेयरनेस लेके आने के लिए लोगों में फिर ये गणपति लेके आएगा क्योंकि गणपति है ना कम से कम तीन सौ से लेके छोटा गणपति तीन सौ से लेके 6000 छः हज़ार तक अपन दे सकते हैं क्योंकि ये गणपति बनाने में मुश्किल है एक घंटा में एक दिन में दो दो दिन में एक गणपति होता है क्योंकि पी का है ना एक दिन में पचास साठ सत्तर भी बना सकते हैं क्योंकि पीओपी का अलग है ये अपना अलग है ये जीरो पोल्यूशन पीओपी का क्योंकि ना वो सब पूरा पोल्यूटेड है वो आजकल सब पूरा केमिकल यूज कर रहे हैं लोग और पानी का सब पूरा पोल्यूशन हो रहा है क्योंकि अपना इसमें सब पूरा नेचुरल कलर यूज किया है उसके अंदर आष्टागंध यूज किया हम और हल्दी यूज किया कुमकुम यूज किया ये काली ये यूज किया अपने इसके अंदर तो इसके ये मिट्टी ये गणपति वापस विसर्जन करके घर के अंदर ही विसर्जन करके अपना घर के अंदर जो प्लांट्स है उसके अंदर ये दे सकते हो ये पानी भी दे सकते हैं इसका मट्टी भी दे सकते हो उसको इसके ये फर्टिलाइजर के जैसा यूज़ कर होता है ये अपना अपना गाय का गोबर ये सब पूरा फर्टिलाइजर के जैसा यूज़ करते हैं इसके लिए वो ग्रीन गणेश कॉन्सेप्ट में ये हम लोग पहला टाइम ये ग्रीन गणेश कॉन्सेप्ट ये लोगों में अवेयरनेस लेके आने के लिए पहला चालू किया है इसके अंदर अपना पीपल पीपल और मोग्राम उत्तरे धोतुर शेमिन भी वगैरह ग्यारह पान का इसके अंदर ड्राई करके मिक्स किया है इसके अंदर और गाय का गोबर अष्टगंध कुमकुम हल्दी ये सब पूरा मिक्स करके ये गणपति बनाए है अपन इसके अंदर अपन सब पूरा ये मिट्टी है ना सोच में जो फेमस है क्योंकि सोच में हर एक साल ज्यादापन करके लाल का मिट्टी मिलते है उधर का क्योंकि लाल मिट्टी से इधर वो मिट्टी से इधर लेके के लाल मिट्टी का एक एक ए दिया ले अपन कोटेशन दिया कोट दिया ले लाल मिट्टी का गणपति करके लाल मिट्टी का अंदर ये जो इसके अंदर यूज किया ले सब पूरा समुन्द्र के रेती और अपना राइस का जो घास आते है उसका ट्रांसपोर्ट के लिए ये कुछ भी नहीं होता है ये ट्रांसपोर्ट के कुछ कर सकते हैं ऐसा ये स्ट्रांग है इतना पत्थर के जैसे माफी वो बन जाते है पानी में जाएंगे तो एक घंटे में सब पूरा ये पिघल जाते हैं सब पूरा में तो सब पूरा टोटली ये यूजफुल है अपना वापस इसके लिए हम लोग ये पहला पुणे में ये फर्स्ट पहले टाइम इधर इंट्रोड्यूस किया इतना छोटा चेंज से लेके छ फुट तक बना सकते हैं पुणे उसका कुछ प्रॉब्लम नहीं इसका बहुत बहुत ये सपोर्ट आ रहा है सर क्योंकि सब आजकल सब पूरा अपना जनरेशन चले गया नेक्स्ट आने वाले जनरेशन के लिए ना सब पूरा पानी का और खेती का सब पूरा प्रॉब्लम हुएंगे करके अपना सब पूरा लोग है ना सपोर्ट दे रहे हैं इसके लिए बनाने के लिए हम लोग हम लोग है ही साथ में आप लोग आगे आगे बढ़ो हम लोग करके बता रहे हैं लोग अब हम लोग तो बहुत संतुष्ट हो रहे हैं सर यहाँ पे क्योंकि ये गणपति और हम तो लोग और कोई भी सपोर्ट किए तो लोगों को फ्री में भी देने को तैयार है मिट्टी का गणपति का जो भी लोगों को नहीं अवेयरनेस लेके आने के लिए कोई सपोर्ट किया तो हम लोग फ्री में देने को तैयार है रासायनिक रंगांऐवजी हळद कुंकू अष्टगंध अबीर या नैसर्गिक रंगांनी मूर्ती सजवल्या जातात त्यामुळे विसर्जनाच्या वेळी मूर्ती फक्त एका तासात पाण्यात विरघळते आणि उरलेली माती थेट झाडांना खत म्हणून देता येतं पण दुसरीकडे बाजारपेठेत पी च्या मूर्तींची विक्री मोठ्या प्रमाणात होत आहे प्लास्टर ऑफ पॅरिस या मूर्ती पाण्यात विरघळतच नाहीत विसर्जन झाल्यानंतर त्या गावातील विहिरी पवणा किंवा इंद्रायणी नदीत वर्षानुवर्ष तशाच पडून राहतात त्यावरचे रासायनिक रंग पाण्यात मिसळून मासे जलजीवन आणि शेवटी मानवांच्या आरोग्यावरही घातक परिणाम करतात पाण्याची गुणवत्ता कमी होते विहिरी तलाव दूषित होतात आणि विसर्जनानंतरच्या पाण्यातील प्रदूषणामुळे आपल्या पर्यावरणाचा समतोल बिघडतो म्हणूनच यंदा गणेशोत्सवात इको फ्रेंडली मूर्तींचा स्वीकार करणे ही केवळ श्रद्धा नाही तर निसर्गाप्रती आपली जबाबदारी आहे सहा इंचांपासून सहा फूट उंचींपर्यंतच्या या मूर्ती भक्तांना उपलब्ध आहेत आणि घरच्या घरी विसर्जन करण्याची सुविधाही आहे त्यामुळे परराज्यातील लाल गणपतीचा डंका मावळमधील देवरूड परिसरात दिसणार आहे आपल्या भागातील बातम्या पाहण्यासाठी वर महाराष्ट्र लाईव्ह वन न्यूज चॅनलला वर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा तसेच आमच्या फेसबुक पेजला फॉलो करा